सर्दियों में जब बारिश होती है तो मेरे घर बनता है छोटका आलू के भुजिया और दलसग्गा। दलसग्गा की रेसिपी ऑलरेडी मैं शेयर कर चुकी हूँ। नाउ इट्स टाइम फॉर छोटका आलू के भुजिया। तो सबसे पहले बेबी पोटैटोस को कट कर लेंगे, फिर सरसों सूखी मिर्च का फोरन देके आलू को हल्दी नमक के साथ इसे पकाएंगे। फिर हम हरे लहसुन के पत्ते, हरी मिर्च, थोड़ा सा जीरा और सरसों का एक थिन पेस्ट तैयार करके आलू में मिक्स करके लो फ्लेम में इसे पकाएंगे। याद रहे हमें पानी यूज़ नहीं करना है, हमें मसाले को थोड़ा थिन यूज़ करना है ताकि आलू उसमें अच्छे से पक जाए। नाउ एंजॉय दिस छोटका आलू के भुजिया विथ राइस, रोटी एंड पराठा एंड थैंक्स मी लेटर। कमेंट में आप ज़रूर बताएं कि आपके घर बारिश और सर्दी का कॉम्बिनेशन में कौन कौन से डिश बनते हैं।